हेलो बंधुगण स्वागत करुँ मो यूट्यूब चैनल रे जोटा कि आज वीडियो मुझे आपण मानक बताइबी एबे गोटे ट्रेडिंग रे चली रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म निज गाँ निज पाख जो रेलवे स्टेशन थाए सेटा नाम देकी पूरा ट्रेडिंग रे बहुत चलुसी मार्केट बहुत चलुसी निज गाँ को रेलवे स्टेशन रे बने कि जो संगटा अच्छी से देकी बहुत ट्रेडिंग रे अच्छे बहुत गजब लगुच से वीडियोटा से वीडियो आपड़ किभली करेंगे मुझे आज वीडियो आपण मानक बताइबी आपण मोबाइल रे आपण माने करि पारबे खाली आपण पाखरे कान मास्टर थिल हैला आउ पिक्सार थिल भी बहुत भल बट मो कान मास्टर आपण मानक कर देखाउछि आपण मानक मोबाइल रे करि पारबे एटा को कि भली आपण माने करि पारबे मो वीडियो को आपण लास्ट पर्यंत देखंतु प्रथमे जेबे कान मास्टर को तापरे एमते इंटरफेस आसीबो एमते इंटरफेस आसीबो तापर आपण ये गोटे प्रोजेक्ट अच्छे 16/9 देन बैकग्राउंड चूज करेंगे बैकग्राउंड आप येलो कलर देवे तापर टिक चिन्ह करदे तापर आप करेंगे तापर जो लेयर अच्छी ये आप क्लिक करेंगे देन टेक्स्ट अच्छी एन ये लिखे आपण जो ग्राम हो आपण पाखर जो सिटी आपण जो गाँव ना रेलवे स्टेशन वीडियो बनाबे से ना लिखु मुझे करुँची खरियार करुँची खरियार करुँची तापर ये डबल अच्छे ये आप लेटर को चेंज करेंगे नोट सेरिफ्ट बोल्ड रे करेंगे ये सेरिफ्ट बोल्ड रे देन ये पास चिन्ह को क्लिक करदे एमती देन कलर चिन्हटा देवे आप ब्लैक करेंगे तापर ये साइड रखिए एमती आउ थे जी आउ लेयर को जी टेक्स्ट को जी आउ ये ओडिया करेंगे ओडिया लिखे खटियाल खड़ियाल ओके करेंगे देन एटा को ब्लैक करेंगे तापर ये लेटर को भी चेंज करेंगे नोट सर बोर्ड रे एटा को एमती टिके एटा टिके सेट करेंगे आपन को जो जमिति भल लागबो सेमिति करेंगे सेठी हिंदी रखिबा आपण जो टाइपिंग रे हिंदी जो ग्रामर नाम हो विलेज हो सिटी आप हिंदी रे प्रथम लिखिक कॉपी रखिए मुझे कौन अच्छे यहाँ एमती कले देन मोटा नोटपैड थी गोटे मिनट आपन को बुझुची हिंदी रे थिले एठी कॉपी करेंगे देन आपण ये आसबे तापर लेयर को जी टेक्स्ट क्लिक करेंगे देन ये पेस्ट करेंगे खरियार है ओके तापर हम लेटर को चेंज करवा नोट सारी बोर्ड रे देन आप करेंगे ये आप कलरटा को चेंज करदे ब्लैक करदे आप क्लिक करेंगे जो पास चिन्हटा थे सेटा को एमती करेंगे एमती सेट कर टिके छोट कर भल लगे देन आपन को कौन करवाक पड़ो सर्वप्रथम से जो प्रथम ताको आम बैकग्राउंड कलर टिके चेंज करने पड़ो आमको बैकग्राउंड कलर चेंज करने पड़ो आमको बैकग्राउंड कलर चेंज करने पड़े कौन करवा लेयर को जी आउ जो मीडिया अच्छे मीडिया को क्लिक करेंगे देन बैकग्राउंड तापर ये रेड कलर गुड़ चूज करेंगे आउ थे कलर को चूज करेंगे रेड पूरा देवे पूरा रेड गाढ़ा थी से एमती करेंगे पूरा तल को एमती मूव करेंगे एमती तले टिके करेंगे तीर करेंगे देन आउ थे क्लिक करेंगे लेयर आउ थे मीडिया आउ थे बैकग्राउंड रेड को क्लिक करेंगे आउ थे कलर को जी आउ थे पूरा गाढ़ा कलर रेड कलर को क्लिक करेंगे देन पास चिन्ह को मारिदेवे आउ थे एमती करेंगे तापर ये ऊपर सेट करेंगे रेलवे स्टेशन एमती थाए ना येलो कलर बनिकी थाए से नाटा एमती करेंगे आउ थे लेयर को जी
आउ थे मीडिया देन बैकग्राउंड को छीबे तापर आउ थे रेड देन आउ थे क्लिक करेंगे पूरा गाढ़ा रेड दरकार आउ एमती करेंगे जमीती कि चारि कॉर्नर को हेबा कथा एमती सेट करदे आउ थे लेयर को जीवे आउ थे मीडिया को जीवे बैकग्राउंड को क्लिक करेंगे देन रेड कलर को छीबे आउ थे देन रेड करेंगे एमती एमती जीवे यहाँ को हाँ देख हो गला यहाँ देन आम यहाँ सेव करवा सेव कर जो अच्छी ना ये सेटिंग यहाँ एमती करेंगे देन कैप्चर एंड सेव करेंगे एमती हो गला यहाँ सेव हो गला आपन को कौन करवा पड़ो आ गोटे यहाँ मान ये गोटे कम हो सारे आ गोटे कम करने को यहाँ टे साइड करदे यहाँ को साइड कर देन लेयर को क्लिक करेंगे ओवरऑल ओवरऑल रे जीवे आपन करेंगे प्लानर स्टार्टर गाइड ये आगर न था ये आप जी जो गेट मोर अच्छे ये प्रथम यहाँ को डाउनलोड करने पड़े ये जी प्रथम ये जो प्लानर स्टार्टर ये किट अच्छे से डाउनलोड करने प्रथम क्लिक करेंगे देन आप कौन कर पड़ा पड़े गोटे एमती गोटे कॉर्नर आने एमती देन यहाँ को एमती क्लिक करदे तापर यहाँ ब्लेंडिंग रे क्लिक करेंगे देन स्क्रीन करदे टिके गाढ़ा हम तापर आप एमती टिके करदे देन एमती करेंगे आमती रखिए देन जो नाटा अच्छे सेटा को ये जो कीबोर्ड अच्छे क्लिक करेंगे देन यहाँ को कॉपी करेंगे सिलेक्ट सिलेक्ट करेंगे देन कॉपी ओके करेंगे ओके कर सारा एमती पासिना को मारिदेवे देन टेस्ट को जीवे तापर सेटा को पेस्ट करदेबा आम पेस्ट करदेबा पेस्ट कर सारे ये आसब कलर चेंज करी एमती तापर ये नोट सारी बोल्ड क्लिक करेंगे देन यहाँ को टिके छोट करवा यहाँ को आम टे छोट करवा यहाँ को जब एमती आने ना हेनी से तल भागी से आमको यहाँ को कॉपी करने को पड़ो कॉपी करने को पड़े कीबोर्ड को जी एमती यहाँ को आउ सिलेक्ट करदे तापर कॉपी करदे ओके करदे आउ थे पाँच चिन्ह को क्लिक करदे एमती तापर लेयर को जी देन टेस्ट को जी तापर ये आम कौन करवा पेस्ट करदे ओके करदे देन आम को सिलेक्ट नोट सारी बोल्ड करवा पाँच चिन्ह को क्लिक करवा देन कलर एमती आउ क्लिक करदे एमती करवा करियर को जीवा आउ यहाँ कीबोर्ड को एमती सिलेक्ट करदे देन यहाँ को कॉपी करेंगे आ ओके करदे यहाँ को तापर पाँच चिन्ह को क्लिक करदे आउ थे जी लेयर को टेस्ट को जीवे आप कौन कर पड़ो पेस्ट पेस्ट करदे ओके देन कलर चेंज करवा आउ स्टाइलटा चेंज करवा नोट सारी बोर्ड क्लिक करवा देन यहाँ को आम एमती करवा सेट रखा यहाँ को आप भल को सजेक रखिए मुझे हरबर एमती कर बट आप भल सजेबे यहाँ मान डिलीट करदे एटार काम ना जो ब्लैक रोट अच्छे काम देव ना यहाँ देन आप एमती करेंगे आ लेयर को जीवे ओवरऑल रे क्लिक करेंगे देन ये अच्छी प्लानर स्टार्ट मुझे कहती आपको यहाँ डाउनलोड करने को पड़ो गेट मोर रे आप जी प्लानर रे तापर ये अच्छी गोटे हाँ यहाँ को आने क्लिक करेंगे यहाँ को मझी रखी यहाँ को मझी भल लगे ओके देन यहाँ को एमती आने फल घसिक आने मारिदेवे एमती अरे रुहते हाँ एमती क्रॉस करेंगे जमीक सब आसुव मझी करेंगे यहाँ को तापर यहाँ को कैप्चर एंड हो सारा तापर आपड़ जो येलोटा अच्छे बैकग्राउंड आपन हटाइबा को पड़ो जो यहाँ अच्छे ना बैकग्राउंड येलो यहाँ आपन को हटाइबा को पड़ो खाली आपन को कौन जो धपटा अच्छी आ जो खड़िया लेखा यहाँ थी बैकग्राउंड डिलीट करने को कौन कर आपड़ जी गूगल रे गूगल हम क्रोम रे जी आईटी आपण मैंने लिखे रिमूव बैकग्राउंड से आप क्लिक करेंगे अपलोड इमेज करेंगे
जो फोटोर आप बैकग्राउंड डिलीट करेंगे ब्राउजर को जी देन आपण को जो कैप्चा कराइले ये अच्छी एमती क्लिक करेंगे सॉरी सॉरी यहाँ नुह सॉरी ये भूल ही गला यहाँ तो अन्यटे हमको लिखा पड़ो यहाँ नुह सॉरी अपलोड इमेज जी ब्राउजर को जी देन आपण को जो ये अच्छी हाँ यहाँ अच्छे कैप्चर अच्छे ऊपर अच्छे एमती क्लिक करेंगे देखु बहुत भल लगे डाउनलोड करदे डाउनलोड ये ओपन आसो आपन कौन करवा बैक करदे सीधा एमती कान मास्टर को जी मिनिमाइज कर सारे जी तापर आप को हटईदेवे बैक करेंगे देन आपण को कौन करने पड़ो एमती जो अच्छी मटेरियलटा आपण को गूगल रे मिल जीवो मटेरियल आपण को मिल जीवो आपण को मिल जीवो मो कि भले एटा बनाउछे मो आपण मन को देखि दोछि आपण मन को देखि दोछि एटा डिलीट करबे जो मटेरियलटा अछि मु आपण मान को कहूँ गूगल रे मिल जीवो ट्रेंडिंग रेलवे स्टेशन मारे एक गुड़ाक मिल जीवो तो आपण को कौन करने पड़ो लेयर रे क्लिक करेंगे देन मीडिया रे क्लिक करेंगे तापर आम जो कैप्चा करथिला कैप्चा को क्लिक खड़ियाल कराइला देख एमती को टिके आपण को जमी भल लगे सेमती करेंगे ये बसैबे क्लिक करदे देन यहाँ को टिके से आड़ को नहीं जा राइट साइड को एमती पास करदे देन आपण को आउ लेयर को जी मीडिया को जी तापर आपण को जीव कैप्चर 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 नुह सॉरी आप बैक करेंगे डाउनलोड जी खड़ियाल खड़ियाल ये अच्छी एमती करेंगे साइड बसईदेवे यहाँ को टिके छोट करवा जमी भल लगे हाँ खड़ियाल को एमती पूरा से आपण को जो 25 सेकंड और 30 सेकंड वीडियो बने से पर्यंत आप मूव करेंगे देन आपण को कौन कर लेयर के जी देन मीडिया और आप जो डाउनलोड करेंगे ग्रीन ट्री सेट आपन को थी कौटे व्हाट्सएप मो सांगटा मत देला एमती थी ओके करेंगे यहाँ एमती करेंगे आउ जी क्रोम की को देन एनेबल करदे ये एमती करदे ये क्लिक करदे एमती एमती भल भल लगुव ये मूव करेंगे एमती देन आप लेयर को जी मीडिया को जी आउ डाउनलोड को जी आप डाउनलोड करेंगे ट्रेन रोटा ये अच्छी आपन को गूगल रे मिल जाए यहाँ एमती मूव करेंगे एमती टी भल लगे सीटा आउ जो सेकंड तक थी को एमती मूव करदे राइट साइड को पास चिन्ह करदे ये देखो आपड़ एमती करेंगे यहीटा को टे साइड सेटिंग आपड़ कर मुझे हरपर आपण मानक कर दूचे आप एमती भल बसैबे ट्रेनटा को विंडोटा को एमती क्लिक करेंगे तापर पास चिन्ह को मारदेवे देन यहाँ को टिके एमती लेफ्ट साइड को नेबे आउ यहाँ को ट्रेन को एमती क्लिक करेंगे देन पास जो कीटा अच्छे एमती करेंगे और ये प्लसटा को एमती क्लिक करदेवे देन आपड़ टिके यहाँ को मूव करेंगे लास्ट आड़ को एमती आउ थे क्लिक करेंगे आउ थे यहाँ ट्रेनटा को क्लिक करेंगे और जो की अच्छे यहाँ को क्लिक करेंगे देन यहाँ को प्लस करदेवे आउ ट्रेन को धीरे धीरे लेफ्ट हो बा राइट आपण को जो आड़े ने ट्रेन को सियाड़े ने धीरे से आप देखो मु लेफ्ट साइड को नौचे एमती धीरे से ने यहाँ को आप धीरे से ने यहाँ को एमती धीरे से ने आ क्लिक करदेवे देन आप देखिए केमी लगे देख रह रह जो ग्रीन साउंड अच्छे से भल लगुन यहाँ को एमती क्लिक करेंगे जो पक्षीटा अच्छी जो ट्रीटा अच्छे ना सीटा आपड़ जी आओ वॉल्यूम एनेबल क्लिक करेंगे देन यहाँ को कमेदेवे यहाँ को दुईटा म्यूजिक बाजता से भल लगुन यहाँ पर्यंत बहुत अच्छे यहाँ को लेफ्ट काटिदेवा ट्रिम करदे राइट साइड ट्रिम एवं आप देखिए बहुत भल लगे देखिले केमी भल लगुच देखिले फ्रेंड
बहुत भल लगुच आपण मैंने भी एमती आप आपण भिलेजर नाम को नहीं रेलवे स्टेशन बन पारे बा जो सिटी अच्छे से आपरे सो आपण मानक मुझे बतईदेली आपन कौन करेंगे जो ऊपरटा अच्छी ना मीडिया राइट साइड कॉर्नर यहाँ को आपमती क्लिक करेंगे देन आपड़ करेंगे एक्सपोर्ट करदे एक्सपोर्ट करदे एक्सपोर्ट होची फ्रेंड आपन टिके देखो तो एक्सपोर्ट होची एटा वीडियोटा टिके लंबा है फ्रेंड प्लीज माइंड करें कहीं वीडियोटा सेमती से लेट लगुच मु तो वीडियो एडिट करवा टिके मु जानी से सॉरी लक है मुझे खोलुचे ये लक हो गला वीडियो आपण न बोले आपको 30 मिनट लगे मैक्सिमम मत सेमती बट ए शिखीगले मत लगुनि बट आपको शिखुचे से मत 15 मिनट लगे तो मुझे 5 मिनट में करदे ये एडिट टाइम एक्सपोर्टिंग टाइम टिके समय लगुच टिके ये आप ऑफलाइन भी करेंगे अरे बाबा जल्दी हो फ्रेंड मो वीडियो जो आप भल लगे प्लीज गोटे लाइक करेंगे शेयर करेंगे सब्सक्राइब करेंगे और पाखर बेल आइकन को भी वीडियो केमी लगे आपको देखी दूसरी ये आने देन वीडियो को जी ये भल लगे ना देखते फ्रेंड